लड़के की ऐसी हरकत देखकर सभी लोग हैरान हो जाते हैं। तभी लड़की बिना सोचे समझे उसको थप्पड़ मार देती है और बोलती है तुमने क्या किया। लड़का सॉरी बोलता है और बोलता है कि गलती से मेरा पैर फिसल गया, पर लड़की उसकी एक भी नहीं सुनती और पुलिस की धमकी देने लगती है। लड़का बोलता है मैडम आप ऐसा मत करो, मेरा नौकरी का सवाल है। इस गलती के लिए लड़की उसको 10,000 रुपये देने के लिए बोलती है। फिर लड़का अपनी जॉब बचाने के लिए लड़की को 10,000 रुपये दे देता है। फिर दोनों भी बस में जाकर बैठ जाते हैं। फिर लड़के के साथ क्या हुआ ये जानने से पहले आप भी अपने माँ से सच्चा प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। फिर लड़के के कारण पुलिस वाले अंकल के ऊपर पानी गिर जाता है। फिर अंकल लड़की से 10,000 रुपये लेते हैं और लड़के को दे देते हैं।